दोस्तों, अमलताश एक खूबसूरत पेड़ है जो आमतौर पर मध्यम आकार का होता है। इसकी पत्तियां आकार में बड़ी, गहरे हरे रंग की होती हैं और फूल चमकीले पीले रंग के होते हैं। प्राचीन काल से ही अमलताश के पेड़ की शाखा, फल और पत्तियों को दवा के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है। तो आइए जानते हैं अमलताश के मुख्य फायदों के बारे में। नंबर 1, त्वचा के लिए। इस पेड़ की पत्तियां त्वचा की जलन, सूजन और दर्द का इलाज करने के लिए बहुत लाभकारी होती हैं। आप दाद और सूजन जैसी समस्याओं का इलाज करने के लिए अमलताश के पत्तों का रस और पेस्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रभावित क्षेत्र पर अमलताश के पत्तियों को रगड़ने से काफी आराम मिलता है। नंबर 2, इम्यूनिटी को मजबूत करें। इस पेड़ की छाल और फल में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करते हैं। छाल और फल से प्राप्त काढ़े का सेवन आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाता है। नंबर 3, सर्दी जुकाम से छुटकारा दिलाएं। सर्दी जुकाम के इलाज में अमलताश बहुत ही अच्छा विकल्प है। आप अमलताश की जड़ को लेकर जलाएं और इससे निकलते हुए धुएं को सूंघें। यह धुआं बहती नाक से राहत दिलाने के लिए भी मदद करता है। नंबर 4, बुखार में लाभकारी। अमलताश के पेड़ की जड़ बुखार को कम करने के लिए टॉनिक के रूप में इस्तेमाल की जाती है। बुखार से लड़ने के लिए अमलताश के अर्क का उपयोग किया जाता है। नंबर 5, शिशुओं के लिए। बच्चों के पेट में गैस का इलाज करने के लिए आप नाभि के आसपास बाहरी रूप से अमलताश की लुगदी का इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर 6, घाव में लाभकारी है। अमलताश घाव का इलाज करने के लिए भी एक घरेलू उपाय है। यह जड़ी बूटी ऊतकों को बढ़ाने में मदद करती है। इसके पत्तियों से निकाले गए रस का उपयोग घाव के लिए भी किया जाता है।